तमाम दोस्तों को जवेद इकबाल की तरफ से अलमोज़म इलेक्ट्रॉनिक्स की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों आज की वीडियो हमारी ओरिजिनल सैमसंग 32 इंच का पैनल है। 32 इंच की पीस है एलसीडी। दोस्तों स्टैंड बाय पे लाइट नहीं जल रही हमारी। इंशाल्लाह ताला इस फॉल्ट को क्लियर करेंगे। देखते हैं दोस्तों इसका प्रोसेसर बंद है या इसकी सप्लाई में प्रॉब्लम है। इंशाल्लाह ताला बहुत ही नीट तरीके से मैं दोस्तों को समझाऊंगा, बिल्कुल आसानी से, कि दोस्तों को समझ आए, मेरी भी रहनुमाई हो। तो आए चलते हैं दोस्तों। जी दोस्तों, ये सैमसंग का ओरिजिनल पीस आया मेरे पास। इसमें दोस्तों सप्लाई का फॉल्ट है। ये मैंने पीस को सप्लाई दी है और यहाँ से हमें इंडिकेशन मिलता है। ओरिजिनल सैमसंग का पीस है ये। यहाँ से हमें 3 बार 4 बार इसकी इंडिकेशन मिलती है कि पीस हमारा ऑन हुआ है या नहीं हुआ। तो दोस्तों हमारी जो रेड लाइट है, स्टैंड बाय लाइट जिसको हम बोलते हैं, वो बिल्कुल भी ऑन नहीं हुई। तो हम पीस को खोलते हैं और दोस्तों मैं आपको आज सैमसंग ओरिजिनल का तरीका बताता हूँ, क्या तरीका है मेरे काम करने का या ठीक करने का, या कैसे हम इसको ठीक कर सकते हैं। तो पीस को खोलते हैं दोस्तों हम। जी दोस्तों, पीस मैंने खोल लिया है। ये दोस्तों सैमसंग का ओरिजिनल पीस है। अब दो चीज़ें हैं दोस्तों इसमें, या तो हमारा ये जो आरएफ बोर्ड लगा हुआ है, ये वाला बोर्ड ख़राब है, या हमारी सप्लाई में प्रॉब्लम है। ये वाली सप्लाई है हमारी। सबसे पहले दोस्तों मैं दोस्तों को चेक करवाता हूँ इसकी पावर केबल। पावर केबल हमारी ठीक है या ख़राब है। ये दोस्तों मैं इसको सीरियस बोर्ड पे चेक करूँगा। ये मैंने लगा दी तार चिमटी, और ये देखें दोस्तों हमारा बल्ब जो है वो जल गया है। ये देखें, इसका मतलब ये है कि पावर केबल हमारी बिल्कुल ओके है। तो मैं यहाँ से निकालूंगा इसको, और अब हम दोस्तों पावर सप्लाई इसको देंगे। पावर सप्लाई हमने लगा दी है, और ये हमारी स्टैंड बाय लाइट है इसकी, ये वाली। तो दोस्तों स्टैंड बाय लाइट हमारी बिल्कुल ऑन नहीं हुई। तो इसमें दोस्तों दो चीज़ें हैं, या तो 3.3 हमारे यहाँ से शॉर्ट हो सकते हैं, सिस्टम प्रॉब्लम हो सकती है बोर्ड में, 3.3 वोल्टेज शॉर्ट हो सकते हैं, या हमारी सप्लाई में प्रॉब्लम है। तो उसके लिए बेहतरीन हम वोल्टेज को चेक करेंगे। ये मीटर रखा है मैंने दोस्तों की अच्छे तरीके से रहनुमाई के लिए। मीटर को मैंने ऊपर किया है ताकि सही तरह से पता चले हमें वोल्टेज का चेक करने का। ये दोस्तों मीटर ऊपर आ गया मेरा। और यहाँ पे हम दोस्तों अब जो हमारा ये बोर्ड है आरएफ बोर्ड, इसको सबसे पहले मैं चेक करूँगा 3.3 वोल्ट हमारे बन रहे हैं या नहीं बन रहे। वीडियो को मैं बिल्कुल भी स्किप नहीं करूँगा ताकि दोस्तों को अच्छे तरीके से पता चले। ये देखिए दोस्तों, कोई वोल्टेज हमारा यहाँ पे नहीं बना। तो इसका मतलब ये है, अगर यहाँ पे हमारा कोई वोल्टेज नहीं बना तो इसका मतलब ये है कि हमारी सप्लाई नहीं बन रही, या हमारे 3.3 वोल्टेज जो है वो शॉर्ट है। तो मैं क्या करूँगा दोस्तों, इसको एक बार चेक करूँगा हमारी कहीं शॉर्टेज तो नहीं है। ये 3.3 वोल्टेज है हमारे। ये 3 ग्राउंड है हमारे, 1 2 और 3, ये 3 ग्राउंड है। और इससे पहले हमारे 3.3 वोल्टेज है जो कि बिल्कुल शॉर्ट नहीं है। तो हम आते हैं फिर सप्लाई की तरफ। ये दोस्तों इसकी सप्लाई है। मैं कैमरे को थोड़ा सा क्लोज करता हूँ सप्लाई की तरफ। वीडियो को मैं बिल्कुल भी स्किप नहीं करूँगा ताकि दोस्तों को बिल्कुल अच्छे तरीके से पता चले। जो दोस्तों के कुछ वहमो गुमान है कि ये कैसे सही हो जाती है, तो मैं उन दोस्तों को दिखाऊंगा कि भाई मेरे ये ऐसे सही हो जाती है। सप्लाई को हम खोलेंगे, पावर केबल को उतारूंगा मैं।
ये दोस्तों मैंने सप्लाई को खोल लिया है और ये इसका जो आगे वोल्टेज जा रहे हैं और आपको वो मैंने सप्लाइयाँ सारी उतार दी हैं और अब इसको मैं लगाऊंगा पावर केबल। ये दोस्तों पावर केबल मैंने लगा दी है और कैमरे को मैं थोड़ा सा और क्लोज़ करूंगा ताकि दोस्तों को अच्छे तरीके से पता चले और अच्छे तरीके से समझ आए। ये दोस्तों कैमरे को बिल्कुल क्लोज ले आया हूँ मैं और मज़ीद क्लोज भी कर लेते हैं हम। ये मैं इसके बैक लाइट्स का जैक जो है वो भी मैंने उतार दिया है। बिल्कुल सप्लाई हमारे सामने है, अब सप्लाई हमारी चल रही है। हाथ लगाते दोस्तों इसको बिल्कुल ख्याल करना है, नीचे से टच ना हो, बॉडी को टच ना हो, ताकि काम करते कोई भी नुकसान ना हो हमारा। ये दोस्तों मैंने सप्लाई को उतार लिया है और अब हम दोस्तों मीटर को लेके आते हैं सामने, दोस्तों के सामने। ये दोस्तों मीटर आ गया हमारा, हमें साफ नज़र आ रहा है मीटर। सबसे पहले हम इसके दोस्तों ये सप्लाई के वोल्टेज चेक करूँगा मैं। जैक तो मैंने उतार दिया है और 3.3 वोल्टेज चेक करूँगा मैं कि 3.3 वोल्टेज हमारे बने कि नहीं बने। जी दोस्तों कोई वोल्टेज हमारा नहीं बना, यहाँ पे कोई वोल्टेज हमारा नहीं बना। यहाँ पे 3.3 बनेंगे जो सिस्टम को ऑपरेट करवाते हैं इसके। सबसे पहले 3.3 ही बनेंगे, उसके बाद दोस्तों इसकी 3.3 की सिस्टम से स्विचिंग होगी। 3.3 बैक आएंगे, बैक आने के बाद फिर हमारे 12 वोल्टेज, बैक लाइट्स वोल्टेज, ये सारे वोल्टेज बनेंगे इसके। इससे पहले सिर्फ 3.3, ये सप्लाई मेरी ओपन है बिल्कुल, यहाँ पे हमारे सिर्फ 3.3 वोल्टेज ही बनेंगे। मैं दोस्तों खड़े होकर काम कर रहा हूँ, कैमरा मेरा हिला था, मैंने फिर इसको सीधा किया है। तो ये दोस्तों यहाँ पे हमारे, मैं सबसे पहले पावर सप्लाई चेक करवाता हूँ दोस्तों को कि पावर सप्लाई हमारी ओके है। सीरीज लगा हुआ मेरा और ये देखें दोस्तों हमारी, ये मैं शॉर्ट कर रहा हूँ तो बल्ब मेरा जल रहा है, इसका मतलब पावर सप्लाई हमारी ओके है। इसके बाद दोस्तों हम ये मेन कैपेसिटर लगा हुआ हमारा, यहाँ पे वोल्टेज चेक करेंगे, हमें वोल्टेज आएंगे मिलेंगे। ये देखिए दोस्तों ये पॉजिटिव वोल्ट 326 वोल्ट बन रहे हैं मेरे, जो डीसी टू डीसी हमारे रेक्टिफायर लगे हुए हैं। ये रेक्टिफायर से हमारे वोल्ट जो डीसी बन रहे हैं वो 326 वोल्ट बन रहे हैं। इसका मतलब ये है कि सप्लाई हमारी पीछे से बन रही है। अब दोस्तों आगे मैं आऊँगा, ये वोल्टेज चॉपर पे आ गए, ये ग्राउंड है हमारा, ये चॉपर पे वोल्टेज आ गए और यहाँ से आउट होके दोस्तों ये हमारी एफईटी लगी हुई है, ये एफईटी पे वोल्टेज आएंगे। ये दोस्तों एफईटी पे वोल्टेज 326 हमारे बिल्कुल ओके बन रहे हैं। अब दोस्तों यहाँ पे दो चीज़ें हैं, या तो ये हमारा आईसी वर्क छोड़ गया है, या ये जो वोल्टेज आगे बन रहे हैं इसमें कहीं प्रॉब्लम है, कुछ शॉर्टेज है हमारी। ये दो चीज़ें तो क्लियर हैं, या तो ये आईसी जो है जो सप्लाई को ऑपरेट कर रहा है, इसका ड्राइवर है, ये वाला जल गया, या ये आगे से कहीं शॉर्टेज है। तो उसका सिंपल तरीका दोस्तों मैं बताता हूँ दोस्तों को। सबसे पहले इसकी मैं उतारूँगा जो पावर केबल है, ताकि काम करते हमें कोई नुकसान ना हो। तो उसके बाद दोस्तों ये मेन कैपेसिटर है, इसकी मैं सप्लाई डिस्चार्ज करूँगा। ये मैंने डिस्चार्ज कर दिया इसको। अब दोस्तों हम बासानी काम कर सकते हैं कोई सा भी। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आगे वाला सेक्शन जो है हमारा प्राइमरी जिसको हम बोलते हैं, इसके शॉर्टेज चेक करूँगा हम। ये हॉट हिस्सा होता है, जो इस साइड का हिस्सा होता है हॉट होता है। हॉट का मतलब ये होता है कि इसमें हाई वोल्टेज होते हैं,
ये कूल होता है। कूल का मतलब ये होता है कि नॉर्मल वोल्टेज होते हैं इसमें, हाथ लगाने से करंट हमें नहीं पड़ता। तो ये दोस्तों मैं दोस्तों को दिखाना चाहूँगा, बिल्कुल क्लोज करके मैं दिखा रहा हूँ दोस्तों को। ये देखें दोस्तों, 1 2 और ये 3 डाइवर्ड लगे हुए हैं जो सप्लाई हमारी आगे डीसी में कन्वर्ट कर रहे हैं। तो सबसे पहले इन तीनों डाइवर्ड्स को मैं चेक करूँगा कि ये डाइवर्ड हमारे ओके हैं या ख़राब हैं। और दोस्तों यहाँ पे मैं बिल्कुल क्लियर करके दोस्तों को दिखाना चाहूँगा। ये देखें दोस्तों, साफ पता चल रहा है कि अब भी इस पे काविया तक नहीं लगा हुआ कहीं भी। ये देखें दोस्तों, मैं बिल्कुल क्लियर करके दोस्तों को दिखा रहा हूँ। कोई मैकेनिक दोस्त ये नहीं कह सकता कि भाई इस पे काविया लगा हुआ है, कहीं पे कोई काविया नहीं लगा हुआ। और यहाँ से मैं सीधा करके दोस्तों को दिखाऊंगा कि ये देखें दोस्तों, सारे जो अभी पीस मैंने खोला है, काफ़ी देर बाद पीस खोला है मैंने कस्टमर के बकौल के। ये कम से कम 4-5 साल बाद पीस खुलना है। तो बिल्कुल काम नहीं हुआ, कहीं पे भी कोई काम नहीं हुआ। मैं बिल्कुल बोर्ड क्लियर वाज़ह करके दोस्तों को दिखा रहा हूँ कि पीस में कहीं भी कोई काम नहीं हुआ इस पे। और ये वाली साइड जो है ये दोस्तों मैं दिखा रहा हूँ दोस्तों को, कोई काम नहीं हुआ, अभी काविया तक नहीं लगा पीस को भी। तो चलते हैं हम काम की तरफ। ये दोस्तों मैं इतना क्लोज करके इसलिए दिखा रहा हूँ कि कुछ दोस्तों के जहनों में जो वहमो गुमान है वो निकल जाए। काम को सिर्फ काम समझ के करता हूँ मैं। अगर मैं किसी को सीधा रास्ता नहीं दिखा सकता तो इंशाल्लाह मैं उसको उल्टा रास्ता नहीं दिखाऊंगा, गलत रास्ता नहीं दिखाऊंगा मैं। अगर मुझे सीधे का नहीं पता तो मैं गलत रास्ता नहीं दिखाऊंगा, माजरत कर लूँगा मैं। इसलिए मैं क्लियर दोस्तों को दिखा रहा हूँ कि काम ऐसे होता है। तो दोस्तों सबसे पहले ये देखें दोस्तों, ये हमारे डाइवर्ट लगा हुआ है। सबसे पहला डाइवर्ट ये है, इसमें मैं ये कंटिन्यूली दोस्तों को चेक करवाऊँगा, ये वाली। ठीक है, ये देखें दोस्तों, ये इन है और ये हमारे आउट वोल्टेज हैं। आउट हमारा शॉर्ट नहीं है। इसी तरह दोस्तों ये देखें दोस्तों, ये दूसरा डाइवर्ट जो मैंने दोस्तों को दिखाया था, ये इन है। इन हमारा ये चॉपर से हमेशा कॉइल ग्राउंड होती है और ये हमारा आउट है। ये दूसरा डाइवर्ट हमारा शॉर्ट आया है। तीसरे को चेक करते हैं, ये वाली साइड हमारी इन है और ये वाला डाइवर्ट लगा आउट है, ये भी शॉर्टेज नहीं आई। तो इसमें दोस्तों ये दूसरा डाइवर्ट जो है ये मुझे शॉर्ट मिला है। मैं फिर दोस्तों को क्लियर करके दिखा रहा हूँ। ये जो दूसरे वाला डाइवर्ट है, ये वाला, ये देखें दोस्तों, यहाँ से और यहाँ से ये शॉर्टेज है इसमें, ये डाइवर्ट शॉर्ट है। अब दोस्तों या तो ये डाइवर्ट शॉर्ट है या ये हमारे जो लगे हुए हैं आगे रेगुलेटर, उनमें से कोई कैपेसिटर वगैरह शॉर्ट हो सकता है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले ये डाइवर्ट ओपन करूँगा मैं। वीडियो को मैं स्किप नहीं किया, मैंने कहीं से रोका नहीं है, ताकि दोस्तों को बिल्कुल क्लियर और अच्छे तरीके से पता चले कि हमने क्या काम किया है और कैसे किया है। काविया मेरा गर्म हो रहा है, वीडियो को मैं स्किप नहीं करूँगा क्योंकि दोस्तों को पता चले कि भाई ऐसे काम होता है। कभी फेक वीडियो दोस्तों मैं नहीं बनाता। कोशिश मेरी ये होती है कि जिन मुश्किलात से मैं गुज़रा हूँ कोई दोस्त और ना गुज़रे। तो जहाँ तक मेरा नॉलेज है, ये वाला डाइवर्ट दोस्तों शॉर्ट है। जहाँ तक मेरा नॉलेज है मैं इंशाल्लाह ताला बांटूंगा दोस्तों में। जहाँ तक मैं जानता हूँ मैं रहनुमाई करूँगा। बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना किया हुआ हमने। ये वाला डाइवर्ट जो दूसरा डाइवर्ट है, ये वाला डाइवर्ट शॉर्ट है दोस्तों इसका। तो या ये डाइवर्ट शॉर्ट है या आगे से कोई कैपेसिटर शॉर्ट है। तो हम देखते हैं दोस्तों कौन सी चीज़ शॉर्ट निकलती है। काविया मेरा हीट हो गया है। ये दूसरे वाला डाइवर्ट जो है ये दोस्तों मैं ओपन करूँगा इसको।
ये दोस्तों मैंने ओपन कर दिया डायोड को। ये 2 नंबर डायोड जो हमारा शॉर्ट आया था। अब दोस्तों हम इसकी फिर से शॉर्टेज चेक करते हैं, आया हमारी शॉर्टेज निकली है कि नहीं निकली। ये मैंने ग्राउंड लगा दिया और ये देखिए दोस्तों, जो शॉर्ट आ रहा था वो शॉर्टेज हमारी क्लियर हो चुकी है। ये डायोड हमारा शॉर्ट है, ये मैंने निकाला है, शॉर्टेज हमारी क्लियर हो चुकी है। अब मैं दोस्तों को सीधा करके दिखाता हूँ, ये डायोड हमारा शॉर्ट है। ये देखिए दोस्तों, अब दोस्तों इसको मैं बिल्कुल ओपन करता हूँ। ये दोस्तों बिल्कुल ओपन कर लिया डायोड को मैंने। ये वाला डायोड है हमारा, ये मैं दोस्तों को दिखा रहा हूँ। ये देखें दोस्तों, ये वाला डायोड हमारा शॉर्ट है और ये मैं अब बिल्कुल बाहर निकाल लिया हमने इसको। अब इसको मैं यहाँ से, ये हमारी बीप है और ये देखें दोस्तों, ये बीप पे शॉर्ट आ गया। तो ये दोस्तों डायोड हमारा शॉर्ट है। इस डायोड को हम नए से लगाएंगे, मेरे पास पीस पड़ा हुआ है, ये मैं वो लेके आता हूँ, निकाल के लगाते हैं हम। जी दोस्तों, ये मेरे पास ओरिजिनल सप्लाई सैमसंग की पड़ी हुई है। तो ये वाला डायोड मैं निकाल के लगाऊंगा। अब 3.3 वोल्टेज पे लगा हुआ है ये वाला हमारा शॉर्ट था डायोड, जो मैंने दोस्तों के सामने रख दिया है। ये वाला डायोड दोस्तों मैं निकाल रहा हूँ इसका। लगाने के बाद दोस्तों के साथ मैं इसके वोल्टेज शेयर करूंगा। ये दोस्तों इसको उसी जगह पे लगाएंगे हम जहाँ से वो ख़राब निकाला है मैंने। ओरिजिनल है, बिल्कुल फिटिंग में आ गया उसकी। सोल्डिंग करेंगे हम। ये दोस्तों सोल्डरिंग कर दी मैंने और इसकी शॉर्टेज दोस्तों दोबारा से चेक करूंगा मैं दोस्तों के सामने इसकी। अब हम फिर से शॉर्टेज चेक करेंगे कि शॉर्टेज तो नहीं है हमारी फिर से। और देखिए दोस्तों, बिल्कुल शॉर्टेज नहीं है हमारी। और अब चलते हैं दोस्तों, इसको मैं पावर केबल देता हूँ सप्लाई और फिर मैं दोस्तों को इस पे वोल्टेज चेक करवाता हूँ। ये दोस्तों पावर सप्लाई दे दी मैंने और मीटर को ले आएंगे हम वोल्टेज पे। और मीटर थोड़ा दोस्तों की तरफ मैं करूँगा, क्लियर नज़र आए हमें। ये दोस्तों क्लियर नज़र आ रहा है हमें। और सबसे पहले इसी डायोड पे वोल्टेज चेक करता हूँ मैं, कितने हैं। 14 वोल्टेज हैं, 5 वोल्टेज हैं। और दोस्तों ये जो मैंने दोस्तों को बताया था कि हमारे सबसे पहले 3.3 वोल्टेज बनने चाहिए। ये देखें दोस्तों 3.2, ठीक है। ये दोस्तों ये वोल्टेज हमारे जो हैं ये हमारे सिस्टम ऑन वोल्टेज होते हैं। सिस्टम को वोल्टेज जाते हैं, उसके बाद बैक रिटर्न हमारे 3.3 दोबारा आते हैं, जिससे हमारा सिस्टम अपग्रेड होता है। और अपग्रेड होने के बाद दोस्तों इसके सारे वोल्टेज बनते हैं। तो 3.3 वोल्टेज हमारे ओके आ गए हैं। हम इसको विदाउट टेंशन, बगैर किसी परेशानी के इसको लगा सकते हैं अब। तो इसकी पावर केबल उतार के मैं कंडीशन दिखाता हूँ दोस्तों को, पीस हमारा ओके हुआ कि नहीं हुआ। सप्लाई हमारी ओके हो गई है। तो दोस्तों कोई भी काम करने से पहले कैपेसिटर को डिस्चार्ज मैं ज़रूर करता हूँ, ताकि हमें किसी परेशानी का सामना ना करना पड़े। मीटर को साइड पे करते हैं हम और
इसकी सप्लाई को हम फिट करते हैं जैसे खोला था। सप्लाई हमारी ओके है, इसलिए तमाम इसको मैं मुकम्मल फिट कर दूंगा। ये दोस्तों बिल्कुल फिटिंग होगी हमारी सप्लाई की। और ये बैक लाइट्स हमारी आ गई, बैक लाइट से जैक, और ये हमारा आरएफ कार्ड का जैक मेन बोर्ड का। और अब दोस्तों ये हमारा है जो रेड लाइट हमारी ऑन नहीं हो रही थी, इसको हमने सामने कर लिया है ताकि दोस्तों को पता चले कि पीस हमारा क्या कंडीशन देता है हमें। ये देखिए दोस्तों, रेड लाइट हमारी स्पार्क होने शुरू होगी और पीस हमारा आगे से ऑन हो चुका है, जो हमें उसने इंडिकेशन दे दिया है। हम इसको सीधा करके दोस्तों मैं दिखाता हूँ दोस्तों को। ये देखिए दोस्तों, पीस हमारा A1 ओके हो चुका है। तो दोस्तों ये जितना काम मैंने दोस्तों को करके दिखाया है, वीडियो बिल्कुल स्किप नहीं की मैंने। तो मेरे भाई ऐसे काम होता है। कुछ लोग जो YouTube पे बैठे हुए हैं ना, लोगों को कमेंट्स करने के लिए कि ये फेक है, ये ऐसे है। तो दोस्तों अगर YouTube को मैं कहूँ तो यूनिवर्सिटी, बल्कि यूनिवर्सिटी भी छोटा लफ्ज़ है, इससे आगे कोई लफ्ज़ हो तो मैं वो इस्तेमाल कर सकता हूँ कि YouTube वो है। तो ये दोस्तों पीस हमारा बिल्कुल ओके हो गया। जो रेड लाइट थी वो भी वर्क कर गई है। और ये डाइवर्ट जो शॉर्ट निकला है दोस्तों, ये आपने देखा है, मैं दोस्तों को दिखाता हूँ, कैमरा मेरा जूम में नहीं था। ये देखिए दोस्तों, ये वाला 2 नंबर डाइवर्ट हमारा शॉर्ट निकला है जो मैंने लगाया है। पीस हमारा A1 ओके हो गया है, जो कि अभी आगे से ये ऑन है और चल रहा है। ये दोस्तों को मैं फिर दिखाता हूँ, पीस हमारा A1 चल रहा है, बिल्कुल ओके हो गया है। जी दोस्तों, तो पीस ओके हो गया हमारा। सप्लाई में जो जो फॉल्ट निकले हैं दोस्तों को मैंने दिखाया है। डाइवर्ट हमारा शॉर्ट था। और पीस को ओके करने के बाद दोस्तों कम से कम मैंने इस पीस को आधा घंटा ट्राई की है पहले, कि जो पार्ट्स जो डाइवर्ट हमने नया लगाया वो हीट तो नहीं हो रहा, गर्म तो नहीं हो रहा। उसके बाद दोस्तों इसको फिट किया है और कम से कम आधा घंटा दोस्तों इस पीस को हो गया चलते हुए, और बिल्कुल ओके चल रहा है। पीस हमारा बिल्कुल ओके हो गया है। इंशाल्लाह ताला दोस्तों की रहनुमाई होगी। नेक्स्ट वीडियो के लिए जावेद इकबाल को इजाज़त दें। खुदा हाफिज़।